जैसे मुझे इतने ग्रह पड़े तो थोड़ी देर चुप नहीं बैठ सकती थी। किसी जंगल में एक चतुर और चालाक लोमड़ी रहती थी जिसका नाम था लालचीनी। वे इतनी चालाक थी कि अपने स्वार्थ के लिए किसी को भी धोखा देती थी। एक दिन उसे बहुत तेज भूख लगी। पूरा जंगल छान मारा लेकिन उसे खाने को कुछ नहीं मिला। लोमड़ी दुखी होकर एक पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगी। उसी समय एक तोता उसके पास उड़ता हुआ आया। तोते ने पूछा, क्या हुआ लालचीनी बहन, क्यों रो रही हो? लोमड़ी बोली, भाई बहुत भूख लगी है, कहीं कुछ खाने को नहीं मिल रहा है। तोते ने कहा, अरे इसमें रोने की क्या बात है, नदी के उस पार आम के पेड़ लगे हैं, मीठे मीठे पके आम, मैं तो रोज वहीं से खाकर आता हूँ। तोते की बात सुनकर लोमड़ी की आंखों में चमक आ गई। तोता बोला, हाँ मगर ध्यान रखना, वहाँ एक किसान रखवाली करता है, अगर उसने देख लिया तो मुश्किल हो जाएगी। तोता यह कहकर उड़ गया और लोमड़ी सोच में पड़ गई, अगर मैं नदी पार कर लूँ तो मज़े ही मज़े हैं। लेकिन समस्या यह थी कि लोमड़ी को तैरना नहीं आता था। वे परेशान बैठी थी, तभी उसने पास में एक बड़ा भालू दिखा। भालू घास खा रहा था, तभी उसके पास लोमड़ी आई। लोमड़ी मुस्कुराई और बोली, अरे भोला भैया, आप तो पूरे जंगल में सबसे ताकतवर और नेक दिल हैं। भोला शर्माते हुए बोला, अरे नहीं बहन, मैं तो बस अपनी जिंदगी शांत से जीता हूँ। लोमड़ी ने चतुराई से कहा, भैया मैंने सुना है नदी के उस पार पेड़ आम से लदे हैं, क्या आप मुझे वहाँ ले चलेंगे? भोला बोला, लेकिन वहाँ जाने के लिए नदी पार करना पड़ेगा, मुझे तो तैरना आता है, क्या तुम्हें आता है? लोमड़ी बोली, बस आप मुझे अपनी पीठ पर बैठा लो, फिर हम दोनों मज़े से आम खाएंगे। भालू ने नदी के उस पार जाने के लिए तैयार हो गया। भोला ने उसे अपनी पीठ पर बैठाया और नदी उस पार कर गए। रात के अंधेरे में दोनों खेत में घुस गए और मीठे मीठे आम खाने लगे। आम खाते खाते लोमड़ी की पेट जल्दी भर गया। लोमड़ी बोली, भैया भोला, जब मेरा पेट भर जाता है तो मुझे गाना गाने की आदत है। भोला घबरा गया, अरे बहन अभी मत गाना, किसान जाग जाएगा तो हमारी खैर नहीं। लोमड़ी बोली, अब मुझसे नहीं रुका जाता है, जोर जोर से गाना गाने लगा। लोमड़ी की आवाज़ सुनकर सभी गांव वाले डंडा लेकर खेत में भागने लगे। लोमड़ी तो छोटी थी, झट से भाग निकली, पर भोला बेचारा पकड़ा गया। किसान और गांव वालों ने उसे खूब पीटा, बड़ी मुश्किल से वो जान बचाकर भागा। नदी किनारे पहुंचकर उसने देखा कि लोमड़ी हंस रही थी। भोला गुस्से में बोला, तेरी वजह से मुझे इतने डंडे पड़े, तू थोड़ी देर चुप नहीं बैठ सकती थी? लोमड़ी मुस्कुराकर बोली, अरे भैया, गाना गाना बिना मेरा खाना नहीं पचता है। भोला चुपचाप रहा, फिर बोला, चलो आप नदी पार करें। भोला फिर से लोमड़ी को पीठ पर बैठाकर नदी को पार करने लगा। भोला बोला, बहन अब मेरा भी मन करता है नहाने का, हम भालुओं की यही आदत होती है। लोमड़ी डर गई, भैया मत करो, मैं तो डूब जाऊंगी। भोला हंसकर बोला, हमारी भी एक आदत है बहन, खाना खाकर नहाना जरूरी है। और उसने जोर से पानी में डुबकी लगाई। बेचारी लोमड़ी छपाक से गिर गई और बहने लगी। लोमड़ी किसी तरह उसने किनारे की डाल पकड़कर अपनी जान बचाई। हाँफते हुए लोमड़ी बोली, अब समझ आई धोखा देने का अंजाम क्या होता है।